السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد السيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. حضرت مولانا محمد سفیان صاحب قاسمی زہدی، محتمم دارالعلوم وقف دیوبند، اور اسٹیج پر تشریف فرما ملک اور ملت کے اکابر، بیورنی شہر کے غیور نوجوان حاضرین مجلس، دارالعلوم دیوبند کا فیض پوری دنیا میں ایک صدی سے زیادہ کے عرصے میں جو پھیلا ہوا ہے، اس کو چند منٹ میں سمیٹ کر بیان کر لینا کم از کم مجھ جیسے معمولی سے طالب علم کے لیے تو ممکن نہیں. دنیا میں منصوبے دو قسم کے ہوتے ہیں. انسان دنیا میں جو کام کرتے ہیں وہ دو قسم کے ہوتے ہیں. بسا اوقات منصوبے انسان بناتے ہیں، اور بنانے والے نیک ہوتے ہیں، مخلص ہوتے ہیں، اللہ ان کی مدد بھی فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے اخلاص پر ان کو اجر عطا فرماتے ہیں. لیکن ایک دوسرا کام وہ ہوتا ہے جس کا منصوبہ اللہ بناتے ہیں، اور پھر اللہ دنیا میں کام لینے کے لیے افراد کا انتخاب فرماتے ہیں. کاموں کو دیکھ کر اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ کس کا منصوبہ ہے. آپ کو یہ بات عجیب سی نہ لگے کہ کیا کہا جا رہا ہے کہ اللہ منصوبہ بناتے. یہ بات کوئی طالب علم اپنی طرف سے نہیں عرض کر رہا. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے منصوبوں کے مقابل ارشاد فرمایا، انہم یقیدون کیدوں و اکید و کیدا. یہ لوگ بھی منصوبے بناتے ہیں، میں بھی منصوبے بناتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ طے کر دیا ہے کہ جب جب اللہ کے دین پر بھول کی دھول چڑھے گی، اس سے غفلت ہونے لگے گی، اور چونکہ انسان بڑا انتہا پسند واقع ہوا ہے، وہ راہ اعتدال سے ہٹ کر دائیں یا بائیں کسی کنارے تک پہنچ جائے گا، اور اس کے راستے سے نیچے اتر جانے کا خطرہ ہوگا، تو ہر 100 سال میں اللہ تعالیٰ اپنے ایسے بندوں کو کھڑا کریں گے. یہ حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کھڑا کریں گے، یعنی منصوبہ اللہ کا ہوگا، اللہ اس کے لیے اپنے بندوں کو استعمال فرمائیں گے جو پھر سے اس امت کو راہ مستقیم پر درمیان میں لا کر کھڑا کر دیں گے، اور امت پھر سیدھے راستے پر چل پڑے گی. جو بھول چک ہوئی ہوگی اس کی تلافی کر دیں گے، جو بے اعتدالیاں ہوں گی ان کو درست کر دیں گے.
ये जो अल्लाह ताला के यहां तयशुदा मंसूबा था, जिसका इजहार फरमाया था रहमतुल आलम सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और जिसकी तकमील के लिए हर जमाने में अल्लाह ताला ने अपने नेक और मकबूल बंदों का इंतखाब फरमाया। सहाबा इकराम का मुबारक दौर गुजरने के बाद अल्लाह ताला ने हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज का इंतखाब फरमाया। जब लोगों ने अहादीस गढ़नी शुरू की तो अल्लाह ताला ने इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम जैसे अजीमुल मर्तबत मुहद्दिसीन का इंतखाब फरमाया। इब्नुल मदीनी और यहया इब्न मईन जैसे जरह तादील के अइम्मा का अल्लाह ताला ने इंतखाब फरमाया। अबू हनीफा और शाफिवी और मालिक और इमाम अहमद इब्न हंबल जैसे फिका के इमामों का अल्लाह ताला ने इंतखाब फरमाया। बातिल ताकतों की सरकूबी के लिए अल्लाह ताला ने हर दौर में मुजाहिदीन का इंतखाब फरमाया। हजरत शाह वलीउल्लाह ने हिंदुस्तान में इल्म मारिफत के जिस काफिले की सालारी फरमाई थी, बाद के दौर में उसकी निगहबानी के लिए और उसके फैज को पूरे आलम में पहुंचाने के लिए अल्लाह ताला ने उस काफिले का इंतखाब फरमाया जिसके काफिला सर सालार थे हुज्जतुल इस्लाम हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोत्वी नवरल्लाहु बरकतहु। और उस काफिले के अफराद कौन थे मन? उस काफिले के अफराद थे शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन इमाम हुर्रियत, शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी, शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी। बिना शुबा जमात मुहद्दिसीन का, इब्तिदाई दौर के मुहद्दिसीन का कोई पीछे रह जाने वाला एक फर्द हजरत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्द को पूरी उम्मत में मर्तबा फिर से जगा देने वाला अल्लाह का अजीमुल मर्तबा बनता हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास कांदिली, ये और इन जैसे अफराद दिलों में अल्लाह के इश्क और मोहब्बत की पट्टी गरमा देने वाला, सदियों में जिसकी मिसाल मुश्किल से मिले हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी, ये हजरात और इन जैसे हजरात उस काफिले के अफराद थे जिसके काफिला सालार थे हुज्जतुल इस्लाम हुज्जतुल्लाह फिल अर्द हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोत्वी नवरल्लाहु मरकज़ुहु। बज़ाहिर दारुल देवबंद की बुनियाद देवबंद नामी एक छोटी सी बस्ती में, बस्ती के बाहर एक छोटी सी मस्जिद में, छत्ता मस्जिद में अनार के छोटे से दरख्त के नीचे रखी गई थी। अनार का दरख्त भी कुछ बहुत बड़ा नहीं होता, कुछ बहुत तनावर नहीं होता, मस्जिद भी छोटी थी, दरख्त भी छोटा था, मकाम भी छोटा था। उमर में जब अल्लाह ताला कोई मंसूबा बनाते हैं, अजीब बात है, उस मंसूबे की तकमील के लिए उमूमन जाहिरी वसायल नहीं हुआ करते, तभी तो अल्लाह की कुदरत नजर आती। दुनिया में किसी इदारे की बुनियाद रखी ही नहीं जाती वसायल के बगैर। पहले बजट बनता है, पहले वसायल मुहैया किए जाते हैं, और हम इंसान हैं, अगर हम ऐसा करते हैं तो कुछ गलत भी नहीं करते। लेकिन जो अल्लाह ताला के मंसूबे होते हैं उनको पूरा करने के लिए अल्लाह ताला अपने जिन बंदों का इंतखाब करते हैं उनका सारा सरमाया तवक्कुल अल्लाह होता है। दारुल उलूम की जब बुनियाद रखी गई तो दारुल उलूम के पास बिल्कुल वसाइल नहीं थे, और अजीब बात है बानी दारुल उलूम देवबंद ने अपने साथियों को इसकी ताकीद फरमाई, खबरदार खबरदार दुनियावी वसाइल पर कभी एतमाद मत करना, जिस दिन तुम्हारी नजर वसाइल की तरफ गई उस दिन तुम्हारी रूह निकल जाए। वसीयत की इसकी, कोई हुकूमत,
कोई साहिब सरवत दारुलूम के अखराजात का बोझ खुद उठाना चाहे तो मोहब्बत के साथ माजरत कर देना बिल्कुल कबूल न करना। हमारे एक दोस्त जो दारुलूम देवबंद के बहुत मुमताज उस्ताद थे, उन्होंने कई साल पहले मुझसे ये बात बतलाई कि एक मरतबा उन्होंने मुहासबी में जाकर वहां के जिम्मेदार से पूछा कि क्या दारुलूम के पूरे एक साल का बजट खजाने में होता है। तो उन्होंने कहा आप एक साल की बात कर रहे हैं, मेरे सामने कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमारे पास 3 महीने के खर्च का पूरा पैसा, 3 महीने के खर्च का पूरा, आज तक कभी ऐसा नहीं। लेकिन कितना बड़ा निजाम है जिसका दिल चाहे जाए और देखे। और अब तो अल्लाह का फजल है वो निजाम किसी एक ही जैसी जगह नहीं, पूरे देवबंद शहर में फैला हुआ है। और काम की जड़ें अल्लाह पर, पूरी दुनिया बिला मुबालगा, पूरी दुनिया सैराब हो रही है दारुल उलूम देवबंद के फैसले। ये होता है कुदरत का मंसूबा, ये होता है अल्लाह का मंसूबा। शायद बुनियाद रखते वक्त हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोत्वी रहमतुल्लाह अलैह ने भी जाहिरी हालात के एतबार से इसका तसव्वुर नहीं किया होगा कि ये रोशनी मशरिक में, मगरिब में, शमाल में, जुनूब में हर हर चप्पे को रोशन करेगी, हर दिल को गरमाएगी, ये आवाज हर कानों से टकराएगी और इसके फैज से पूरी दुनिया मुस्तफीद होगी। मेरे शेख हजरत मौलाना जुल्फकार अहमद साहब नक्शबंदी दामत बरकात हम बार बार ये बात इरशाद फरमाते हैं, मैंने मक्का मुकर्रमा में हजरत की जबान से ये बात सुनी और जब हजरत देवबंद तशरीफ लाए थे तो दफ्तर एहतमाम में बैठकर हजरत ने ये बात फरमाई। इस जमाने में कम लोग होंगे जिनको अल्लाह ताला ने दीन की निस्बत पर दुनिया के इतने मुल्कों में जाने के मौके अता फरमाए। हजरत ने फरमाया कि मैं दुनिया के 44 से ज्यादा मुल्कों में जा चुका हूं, मशरिक में, मगरिब में, शमाल में, जुनूब में, जहां 6 महीने का दिन और 6 महीने का रात होता है उन इलाकों में भी। फरमाया मैं जहां गया मुझे वहां दारुल उलूम देवबंद का कोई ना कोई फैज याफ्ता बैठकर दीन की खिदमत करता नजर आया। ये तो एक बहुत बड़ी तवील दास्तान है, बहुत तवील मौजू है कि दारुल उलूम ने इस दुनिया को क्या किया। बजाय इसके कि मैं इस तवील दास्तान की तफसीलात में आपको मजीद ले जाऊं, मैं अपने बचे हुए चंद मिनट में यह अर्ज करूं कि अब मदारिस इस्लामिया से हमारे मुल्क को क्या मिलने वाला है। देखिए हर समझदार आदमी घबराया हुआ है और उसी घबराहट में हर शख्स कुछ नए नए फैसले कर रहा है या करना चाहता है। मुझे माफ करें, यहां वो हजरात तशरीफ फरमा हैं जिनका सियासी शऊर मुझसे बहुत बुलंद है, बल्कि मैं तकाबुल करूं तो गलत होगा, मेरे अंदर तो है ही नहीं सियासी शऊर। लेकिन उसके बावजूद मैं अर्ज कर दूं अभी मुल्क में चंद महीनों के अंदर जो तब्दीलियां आई हैं, कोई जीता कोई हारा, हारने वाले हारते रहते, जीतने वाले जीतते रहते, ये तो होता रहता है दुनिया। कम से कम ये मामूली सा कायदे में इसको इस नजर से नहीं देखता कि ये किसी पार्टी की जीत या किसी पार्टी की हार है। असल में हर हिंदुस्तानी को इसका एहसास है कि मुल्क डूब रहा है। अब तक जितने बचाने वाले थे उनको आजमाया जा चुका था कि इनके बस में नहीं है बचाना, इसलिए हर शख्स के दिल में ये बात आई कुछ नए चेहरे सामने हैं, चलो इनको भी आजमा के देख ले। मैं आपसे कहता हूं उनके बस में भी नहीं है इस मुल्क को बचाना। ये मुल्क बचेगा ईमानदारी से, ये मुल्क बचेगा इखलास से, ये मुल्क बचेगा मुल्क के साथ मोहब्बत से। और खूब याद रखें, जिस दिल में आखिरत का यकीन नहीं होता, जिस दिल में अल्लाह के सामने खड़े होने का यकीन नहीं होता,
उस दिल का मालिक किसी का मुखलिस नहीं हो सकता, न मुल्क का मुखलिस हो सकता है, न कौम का मुखलिस हो सकता है, मुझे माफ करें सारे हजरात, न अपनी पार्टी का मुखलिस हो सकता है। ये जरूरत है ना, पार्टियां बदली जाती है, इसने वोट नहीं दिया तो ये पार्टी में चले गए, उसने वोट नहीं दिया तो वो पार्टी में चले गए। बस अवकात तो ऐसा होता है कि नेता जी घर से निकलने लगते हैं तो उनकी बेगम पूछती है आज किस रंग की धोती निकाले आपके लिए, पता नहीं होता शाम तक कहां जाने वाले हैं। क्या है मालूम है, जिस दिल में अल्लाह का यकीन नहीं होगा, जिस दिल में आखिरत का यकीन नहीं होगा, जिस दिल में अल्लाह के सामने खड़े होने का यकीन नहीं होगा, वो किसी का मुखलिस नहीं हो सकता। और मैं आगे बढ़ के कहूं, वो अपना भी मुखलिस नहीं हो सकता, वो अपने भले और बुरे को भी नहीं जानता। एक वक्त आया था जब मिस्र डूब रहा था, जब सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के जेल में बंद थे और पूरा मुल्क डूब रहा था, मिस्र के बादशाह ने सबको आजमा के देख लिया था, और फिर बादशाह ने एक दहला देने वाला ख्वाब देखा था। जब हजरत यूसुफ के पास नुमाइंदा पहुंचा, आप समझदार हैं, आप इल्म वाले हैं, आप ख्वाबों की ताबीर बड़ी अच्छी बताते हैं, आप बता दें क्या होने वाला है, तो उन्होंने कहा भाई इस ख्वाब की ताबीर ये है कि इस मुल्क पर बड़े खतरनाक हालात आने वाले हैं, 7 साल तक खूब बारिश होगी, गल्ला पैदा होगा, उसके बाद 7 साल तक कहर पड़ेगा और 7 साल की पैदावार को 14 साल चलाना होगा। तो बादशाह ने कहा जिसने ताबीर बतलाई उसे बुला के लाओ, मैं अपने मुल्क के आफिसरान को खूब जानता हूं, ये 7 साल की पैदावार को 7 साल चला ले तो बड़ी बात है, ये 14 साल क्या चलाएंगे। और हजरत यूसुफ से कहा आपने ताबीर बतलाई है तो आप ही बतलाएं कि मैं किस तरह इसका इंतजाम करूं। तो हजरत यूसुफ ने कहा था अगर आपको मुझ पर एतमाद है, इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्ज़ इन्नी हफीज़ुन अलीम, तो आप ये जिम्मेदारी मुझे दे दीजिए, इसलिए कि मैं अमानतदार भी हूं, इल्म भी है मेरे पास। यही तो सिखाया जाता है मदारिस में, और क्या सिखाया जाता है, इल्म सिखाने वाली दरसगाहें दुनिया में बहुत हैं, लेकिन हमारे मदारिस इस्लामिया में सिर्फ इल्म की डिग्रियां नहीं दी जाती, हमारे मदारिस इस्लामिया में कामिल अफराद बनाए जाते हैं। जैसे हमारे मौलाना अब्दुल लतीफ साहब ने फरमाया था कि हजरत नामुद्दीन अवलल्लाह मर्तदहू से जब पूछा गया कि हजरत इदारे तो और भी हैं, दरसगाहें तो और भी हैं, आप क्या बनाना चाहते हैं, हजरत ने फरमाया मैं कामिल अफराद बनाना चाहता हूँ। कामिल वो है जिसके पास इल्म भी हो, अमल भी हो, इखलास भी हो, जिसका जाहिर भी दुरुस्त हो, जिसका बातिन भी दुरुस्त हो, जिसकी नियत भी दुरुस्त हो। और नियतें उस वक्त तक दुरुस्त नहीं हो सकती जब तक अल्लाह के सामने खड़े होकर जवाब देने का एहसास हो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब निजाम से गुर्द किया गया, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किसी की पगड़ी नहीं उछाली, किसी की पगड़ी नहीं उछाली, किसी को बुरा भला नहीं कहा, पूरी अमानतदारी के साथ अपने फर्ज को अंजाम दिया और डूबते हुए मिस्र को बचाया। मैं मदारिस के तलबा और मदारिस के वाबिस्तगान से अर्ज करूंगा अपने आप को शामिल करके, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस डूबते हुए मुल्क को बचाने के लिए आगे बढ़े। लेकिन उस तरह नहीं कि हम भी सियासत के बाजार में नंगे होकर झूठ बोलने लगे, बेईमानी करने लगे, नहीं, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हमें कोई हिम्मत का मौका दे या ना दे, हम यूं कहेंगे हम अल्लाह की नाफरमानी नहीं करेंगे, लेकिन अगर हमें मौका दिया गया तो हम अल्लाह का हुक्म पूरा करेंगे, हम अल्लाह के फरमाबरदार बनेंगे। और मेरे दोस्तों, अब हिंदुस्तान के बाशिंदों ने और हिंदुस्तान के शहरियों ने यह मूड बना लिया है कि हम इस मुल्क का इक्तदार किसी चोर के और किसी लुटेरे के हाथों में नहीं देंगे। एक नया तजर्बा किया है मुल्क ने, शायद फिर तजर्बा किया जाएगा, अल्लाह करेगी जो हुक्मरान है वो अच्छे बन जाए, यही मदारिस की आवाज है। वरना इस मुल्क का मुस्तकबिल ये है कि यहाँ ईमानदार अफराद आगे बढ़े और इस मुल्क को बचाएं। अगर अल्लाह ने इस मुल्क की डूबती हुई नाव को बचाने का फैसला फरमाया है तो फिर अल्लाह ताला ईमानदारों को आगे बढ़ने का मौका देंगे, वरना इस मुल्क का खुदा हाफिज। ये है मुस्तकबिल इस मुल्क में मदारिस इस्लामिया के किरदार का। वह आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।